इस रोड पर गाड़ी चलाने से पहले अपने प्यारों से जरूर मिल लेना, क्योंकि तुम वापस आओगे कि नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसे अटलांटिक ओशन रोड कहते हैं, जो दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है, बहुत ही ज्यादा। बट इस पर गाड़ी चलाते वक्त मौत का फरिश्ता आपके आसपास है, ये ध्यान में जरूर रखना होता है, क्योंकि ये रोड बहुत खतरनाक है और बहुत ही छोटे छोटे आइलैंड्स पर बनाई गई है। इस रोड पर कभी भी किसी भी टाइम समुद्री तूफान या बहुत तेज हवाएं चलने लगती हैं, जो आपकी गाड़ी को उड़ाकर नीचे समुद्र में गिरा सकती हैं, और जहां पर आपकी मुलाकात सिर्फ मौत के फरिश्ते से होगी।